Hello students, welcome to my class. Today I am going to teach you poem Wind from your book Beehive of class 9. This poem is written by Subramania Bharti. Further it is translated from the Telugu by A.K. Ramanujan. Let us know about Subramania Bharti. Subramania Bharti was born in 1882 and died in 1921. Is a great Tamil poet famous for his patriotism in the pre-independence era. So patriotism भारतीयता की निशानी है, देशभक्ति की निशानी है और उन्होंने ऐसी बहुत सारी पोम्स लिखी हैं जिससे कि लोग इंस्पायर हुए हैं. A.K. Ramanujan is a Kannada and English poet well known for his translation of classical and modern poetry, जिन्होंने इसे तमिल में ट्रांसलेट किया है. Wind blows strongly and causes a lot of destruction. How can we make friend with it? अब विंड हवा पर एक बहुत अच्छी पोम हिंदी में है सुभद्रा कुमारी चौहान की, हवा हूँ हवा में बसंती हवा हूँ. अगर उसे पढ़ा जाए तो देखा जा सकता है कि कैसे हवा से दोस्ती की जा सकती है, लेकिन यहाँ पर जो पोएट हैं उन्होंने विंड को सिंबलाइज किया है, बताया है कि हम कैसे विंड के साथ एडवर्सिटी में भी अगर हम उसको देखें सही ढंग से, उसका निरीक्षण करें, उसके तरीके से उसको झेलना सीख लें, उसके साथ रहना सीख लें, तो हम कैसे उबर सकते हैं, कैसे हम उससे फ्रेंडशिप कर सकते हैं. सो लेट अस गो एंड रीड द पोम फर्स्ट. विंड कम्स सॉफ्टली, डोंट ब्रेक द शेल्टर ऑफ द विंडोज. नाउ हियर द पोएट इज टॉकिंग टू द विंड. ही आस्क्ड द विंड टू कम सॉफ्टली. तो जो पोएट हैं वो हवा से बात कर रहे हैं और उसको वो बहुत धीरे से आने के लिए कह रहे हैं. सो ही इज सेइंग कि बहुत धीरे से आना और तेज़ी से मत आना. सो ही इज सेइंग दैट द विंड शुड नॉट बी वेरी स्ट्रॉन्ग और लाउड. इट शुड बी सॉफ्ट एंड सबटाइल, मतलब वो धीरे से आए. तो ये फर्स्ट टू लाइन्स देखिए. विंड कम सॉफ्टली, वो बात करते हुए विंड से कह रहे हैं कि तुम धीरे से आना. डोंट ब्रेक द शटर्स ऑफ द विंडो, खिड़कियों के जो दरवाजे हैं उनको मत तोड़ देना. डोंट स्कैटर द पेपर्स, और जितने पेपर्स रखे उनको बिखेर मत देना. डोंट थ्रो डाउन द बुक्स ऑन द सेल्फ्स, इतनी तेज़ी से मत आना कि जो बुक्स सेल्फ्स पे रखी हुई हैं वो गिरकर बिखर जाएं. There, look what you did. You threw them all down. अब यहाँ पर वो नाराज़ हो रहे हैं, विंड के ऊपर नाराज़ हो रहे हैं. उन्होंने विंड से बात करके समझा दिया था, विंड को बता दिया था, एक छोटे बच्चे की तरह समझा रहे थे. वो अभी सोच रहे थे कि विंड एक छोटा बच्चा है, जैसे हम छोटे बच्चे को समझा देते हैं कि ऐसा मत करना, ऐसा मत करना. वो समझा रहे थे, लेकिन यहाँ पर उसने क्या किया, सारी चीज़ें तहस नहस कर दी. तो अब क्या कह रहे हैं वो कहते हैं कि देयर लुक व्हाट यू डिड, देखो वहाँ पर कि तुमने क्या किया. यू थ्रू देम ऑल डाउन, तुमने सारी चीज़ें फेंक दी, सारी चीज़ें गिरा दी. यू टोर द पेजेस ऑफ द बुक, तुम इतनी तेज बह के आई, इतनी तेज आई, इतना तेज था तुम्हारे अंदर कि तुमने बुक के पेजेस तक फाड़ दिए. यू बॉट रेन अगेन, और फिर इतना ही नहीं, तुम तो बारिश भी ले आई, मतलब हवा के साथ साथ तुम बारिश भी ले आई. यू आर वेरी क्लेवर एट पोकिंग फन ऑफ वीकलिंग्स, तुम बहुत चालाक हो क्योंकि तुम्हें कमज़ोर लोगों का मजाक बनाना आता है. अब यहाँ पर देखिए सिंबलिज्म है. यहाँ पर ये कहना है कि विंड जो है वो क्या करती है, जो कमज़ोर होते हैं उनको क्या करती है, हमेशा गिरा देती है. चाहे वो पौधे हों, चाहे वो झोपड़ी हो, चाहे वो घर हो, चाहे वो जानवर हों, चाहे वो छोटे बच्चे हों, वो उनको जो कमज़ोर होते हैं
पर वो हावी हो जाती है, उनको वो छाड़ सकती है, उन्हें उनके लिए वो मुसीबत पैदा कर सकती है, उनके लिए वो खतरनाक साबित हो सकती है, उनके लिए वो चैलेंजिंग हो सकती है। तो यहाँ पर पोएट कह रहे हैं कि विंड जो है वीक लोगों के लिए खतरा है और हमेशा उन लोगों के लिए एक विंड को बड़ा मज़ा आता है ऐसे लोगों को परेशान करने में, ऐसे लोगों को जो कि वीक हैं, ऐसे कमज़ोर लोगों को परेशान करके वो बहुत खुश होती है, उसे बहुत मज़ा आता है। आइए आगे देखते हैं। फ्रेल crumbling houses, crumbling doors, crumbling rafters, crumbling woods, crumbling bodies, crumbling lives, crumbling hearts। अब देखिए यहाँ पर रेपिटेशन कहेंगे, बार बार रेपिटेशन है crumbling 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 का। तो फ्रेल कहते हैं कि यहाँ पर क्या है, क्या कर रही है। क्रम्बलिंग का मतलब क्या होता है, क्रम्बलिंग का मतलब होता है फॉलिंग, गिरना। तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं, तुम घरों को, जो कमज़ोर घर हैं उनको क्या कर रहे हो, गिरा दे रहे हो। जो कमज़ोर दरवाजे हैं उनको गिरा दे रहे हो। जो राफ्टर्स हैं, राफ्टर्स क्या होते हैं, स्लोपिंग बीम विच सपोर्ट द रूफ ऑफ अ बिल्डिंग। मतलब राफ्टर जो होते हैं वो स्लोपिंग बीम्स, आपने झोपड़ियों को देखा होगा, झोपड़ियों में बांस लगाकर स्लैंटिंग ये किया जाता है। तो वो उस चीज़ को क्या कर रही हैं, हिलाकर गिरा देती हैं। वो कमज़ोर पाती हैं उनको गिरा देती हैं। क्रम्बलिंग वुड्स, पेड़ों को गिरा देती हैं, जो पेड़ कमज़ोर होते हैं, जो कमज़ोर शरीर वाले हैं उनको गिरा देती हैं, जीवन को ख़त्म कर देती हैं और हृदयों को भी तोड़ देती हैं। जब सारी चीज़ें गिर रही होंगी तो दुख के मारे इंसान क्या होगा, टूट जाएगा। तो यहाँ पर विंड को एक चैलेंज के रूप में लिया गया है, एक सिंबलाइज किया गया है कि ये जीवन का चैलेंज है। विंड जो है जीवन में चैलेंज के रूप में आती है और जीवन को चैलेंज देती है, और जो इसको बर्दाश्त नहीं कर पाता है वो टूट कर हार जाता है, वो गिर जाता है पेड़ की तरह, घर की तरह, जीवन से हार जाता है, दुखी हो जाता है, हृदय टूट जाता है और वो इसको झेल नहीं पाता है। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए, हमें इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए कि हम विंड को झेल पाएँ। मतलब आने वाले लाइफ में, हमारे आने वाले लाइफ, क्योंकि चैलेंजेस का नाम है, यहाँ विंड को लाइफ से कंपेयर किया गया है। तो लाइफ जो है वो सिर्फ बेड ऑफ रोजेस नहीं है, लाइफ जो है वो चैलेंजेस से भरा हुआ है। तो यहाँ पर भी जो पोएट हैं वो यही कह रहे हैं, द विंड गॉड विनोज एंड क्रशेस देम ऑल, ही वोंट डू व्हाट यू टेल हिम। अब यहाँ पर ये लाइन जरा देखिए, द विंड गॉड विनोज एंड क्रशेस देम ऑल। विनोज का मतलब होता है ब्लो ग्रेन फ्री ऑफ काफ, सेपरेट ग्रेन्स फ्रॉम हस्क बाय ब्लोइंग इट आउट। अब यहाँ पे विंड गॉड, विंड को गॉड से कंपेयर किया गया है। विंड गॉड, हवा जो है वो भगवान की तरह है। तो जैसे एक ग्रुप को निकालना हो कि कमज़ोर को अलग कर दो और बहादुरों को अलग कर दो, वैसे ही विंड गॉड क्या करते हैं, कमज़ोर लोगों को अलग कर देते हैं। कैसे अलग कर देते हैं, जैसे हम धान के खेत में या गेहूं के खेत में क्या करते हैं, वीट के खेत में हम क्या करते हैं, जो सुपेला होता है उसको लेकर हम क्या करते हैं, विनोव करते हैं, हिलाते हैं उसको लेकर, तो उसके जो भूसी होती है वो अलग चली जाती है और गेहूं होता है वो अलग गिर जाता है। तो इसी तरीके से विंड गॉड कमज़ोर इंसानों को अलग कर देते हैं और बहादुर इंसानों को, जो चैलेंजेस को झेल सकते हैं, जो मुसीबतों में खड़े रह सकते हैं, उनको अलग कर देते हैं। He won't do what you tell। और ये विंड गॉड जो हैं ये वो चीज़ नहीं करते जो आप चाहते हैं। इंसान जो सोचता है वैसा नहीं होता है। हम चाहते हैं बनना इंजीनियर, हम बन जाते हैं टीचर, हम बनना चाहते हैं डॉक्टर, हम बन जाते हैं सिंगर।
तो ऐसी बात है कि मतलब जो आप चाहते हैं वो ये चीज़ नहीं करेंगे, वो चीज़ लाइफ में नहीं होगी। आपको लाइफ आपके तरीके से प्लेट में सजाई हुई नहीं मिलेगी, ये दूसरे तरीके से आपको मिलेगी और उसको आपको झेलना है। सो कम लेट्स बिल्ड स्ट्रॉन्ग हाउस। अब यहाँ पर पोएट कह रहे हैं, तो जब आपको ये अच्छे से पता है कि लाइफ आपको आपकी तरह से सजाए हुए प्लेट में नहीं मिलेगी, आपको चैलेंजेस फेस करना ही करना है, तो क्यों ना हम आओ मिलकर क्या करें, एक स्ट्रॉन्ग हाउस बनाएं, अपने आप को इतना स्ट्रॉन्ग बनाएं, एक मजबूत घर की तरह स्ट्रॉन्ग बनाएं। लेट्स जॉइन द डोर्स फर्मली, और जो दरवाजे हैं उनको कस के बंद कर दें जिससे कि हवा उसके अंदर ना आ सके। प्रैक्टिस टू फर्म द बॉडी, और बॉडी को इतना मजबूत बनाएं कि कोई भी चीज़ उसे तोड़ ना पाए, गिरा ना पाए। मेक द हार्ट स्टडी फास्ट। स्टडी फास्ट मीन्स फर्म। अपने दिल को मजबूत बनाएं, ये छोटी छोटी बातों को लेकर टूट ना जाए, तो इसलिए अपने दिल को इतना मजबूत बनाएं कि छोटी छोटी बातों से ये ना टूटे। डू दिस एंड द विंड विल बी फ्रेंड विथ अस। और अगर जिसने ऐसा कर लिया, जिसने अपने बॉडी के डोर्स मजबूती से बंद कर लिए, इच्छाओं के ऊपर काबू कर लिया और बॉडी को फर्म और मजबूत बनाना सीख लिया, जिसका दिल टूटना बंद हो गया, वो क्या हो जाएगा, वो चैलेंजेस झेलने का आदी हो जाएगा और फिर उसके लिए दुख क्या है, दोस्त बन जाएगा। जैसे सुख में हम खुश रहते हैं वैसे हम दुख में भी खुश रहना सीख लेंगे। द विंड ब्लोज आउट वीक फायर। और विंड क्या करती है, हमेशा कमज़ोर आग को बुझा देती है। जो दिया होता है, छोटा सा दिया जो होता है वो बुझ जाता है हवा के झोंके से, लेकिन जो मशाल होती है वो और धधक के जलने लगती है। He makes a strong fire roar and flourish। अभी आपको बताया, जब एक बहुत बड़ी मशाल जल रही होती है तो मशाल को हवा बुझा नहीं पाती है, वो और तेज जलती है, और हवा लगती है तो और चिंगारी फेंक के और तेज जलती है। तो ऐसी मशाल बनना है जो कि हवा हमें बुझा न सके। हमें दिया नहीं बनना है कि जिसकी ज्योति को हवा एक बार में ही फूंक दे के बुझा दे। हमें क्या बनना है, हमें ऐसी मशाल बनना है जिसकी चिंगारी अगर हवा लगे तो और तेजी से जले। His friendship is good। और विंड की फ्रेंडशिप मतलब एडवर्सिटी में जो आदमी रह सकता हो, बुरे समय में जो रह सकता हो, वो किसी भी हाल में रह सकता है। तो एडवर्सिटी में रहना अगर सीख लिया इंसान ने तो जीवन में कभी भी दुखी नहीं होगा। वी प्रेज हिम एवरी डे, और इसीलिए हम उसकी रोज़ पूजा करते हैं। दुख के दिनों में हमेशा हमें प्रेयर करनी चाहिए, किसकी, इस विंड गॉड की, इस एडवर्सिटी की, उस समय की, मतलब उस तजुर्बे की हर समय हमें प्रेयर करनी चाहिए। और जो इंसान ऐसा करता है वो खुद भी लोगों के द्वारा प्रेज किया जाता है, लोग उसकी बड़ाई करते हैं कि वो एडवर्सिटी में भी इतने अच्छे से जी सका। तो दिस वाज द पोम एंड इट इज़ वेरी नाइस पोम। ये उस समय लिखी गई है जब भारत गुलाम था और कुछ लोग डरे हुए रहते थे, कुछ लोग सहमे हुए रहते थे कि हम कैसे प्रोटेस्ट करें अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़। लेकिन कुछ क्रांतिकारी निकल के आते थे और अपने देश के लिए छोटी छोटी उम्र में, 16 साल की उम्र में, 17 साल की उम्र में उन्होंने बिना सोचे समझे ही एडवर्सिटी को गले लगा लिया और मौत के घाट उतर गए। उन्होंने आज़ादी नहीं देखी, हमें आज़ादी दिखाने के लिए। सो इट्स अ वेरी वंडरफुल पोम। आई होप you have understood. If you have not understood, then kindly write in the comment box. I am always there to help you out. I will be back with another video. Till then, keep on reading, keep on enhancing your knowledge. Till then, bye bye.